क्या सोते वक्त आपकी नाक की आवाज़ों से लोग परेशान हो जाते हैं? तो आपको अब फिक्र करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मैं आपको आज एक बताने वाला हूँ एक ऐसी ट्रिक जिसको यूज़ करके आप ये प्रॉब्लम झट से सॉल्व कर सकते हैं। बताने से पहले आप ये वीडियो सेव कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना अगर आपको ये वीडियो पसंद आए। तो करना क्या है, जहाँ आप रात को सोते हैं उसके पास एक कटा हुआ प्याज छोड़ दें और इसे रात भर वहीं से रहने दें। जब तक आप उठेंगे तब तक आपकी नाक साफ हो जाएगी। ऐसा आप पूरे 1 हफ्ते तक कीजिए। अगर आपकी ये प्रॉब्लम खत्म हो जाती है ज़रूर कमेंट करना।